जस टीवी देख रहे हो तुसी, मैं के पी सिंह टू द पॉइंट में तुहाडा सब का स्वागत करता। करोना महामारी के दौरान देश के विच संकट की घड़ी है, पूरी दुनिया में संकट की घड़ी है, पर देश की सुप्रीम कोर्ट जो सवाल पूछना शुरू करती है तो उदों सरकारां नूं जागना पैंदा। सरकार इस तो पहला क्यों नहीं जागती, सवाल यह भी हैगा कि सरकार ने जिहड़े काम किए है कि सेहत महकमे नाल रल के जिहड़े काम किए गए है कि वह सुखावें नहीं सी जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट नूं पुछना पै गया। बहुत सारे सवाल है तुहाडे जहन दे विच, पर आक्सीजन एमरजेंसी क्यों है, क्यों सुप्रीम कोर्ट यह कहती है कि देश में एमरजेंसी वर्गे हालात है, ये सवाल जे मैडिकल साइंस तो उपर जाकर पोलिटिकल साइंस वाले हो जाए तो बहुत सारे सवाल पूछने पैंते हैं। इन्हें डिटेल में गलबात भी होनी लाजमी है। असं एक सवाल पूछा कि करोना से सुप्रीम कोर्ट को क्यों पूछना पड़ा। ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇਸ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕੋ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਮੌਕੇ ਸੰਘੀ ਢਾਂਚੇ ਵਾਲਾ ਸਵਾਲ ਕਿਉਂ ਉੱਠ ਰਿਹਾ, ਫੈਡਰਲ ਸਟਰਕਚਰ ਵਾਲਾ ਸਵਾਲ ਵੀ ਉੱਠਦਾ ਪਿਆ, ਅਤੇ ਇਸੇ ਸਵਾਲ 'ਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੈਨਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾ ਰਿਹਾ, ਡਾਕਟਰ ਐਚ ਕੇ ਬਾਲੀ ਕਾਰਡੀਓਲੋਜਿਸਟ ਨੇ, ਦਿਲ ਦੇ ਰੋਗਾਂ ਦੇ ਮਾਹਰ ਹੈ ਅਤੇ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਤਜਰਬਾ ਇਹਨਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਪਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵਕਤ ਮੁੱਕ ਜੂਗਾ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਹਰਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਤਜਰਬਾ। ਡਾਕਟਰ ਐਚ ਕੇ ਬਾਲੀ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ। ਨਮਸਕਾਰ। ਡਾਕਟਰ ਅਨੁਜ ਕੁਮਾਰ ਇਹ ਪਰਮਾਨੋਲੋਜਿਸਟ ਨੇ, ਅਤੇ ਫੇਫੜਿਆਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਸ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਡਾਕਟਰ ਅਨੁਜ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਅਸੀਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੜੇ ਕੇਸਿਸ ਆ ਰਹੇ ਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਸੀਨੀਅਰ ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਨੇ। ਡਾਕਟਰ ਅਨੁਜ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਭਾਰਵਗ ਸਰ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਪਈ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਰ, ਹੇਮਾਟੋਲੋਜਿਸਟ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਭਾਰਗਵ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਤਜਰਬਾ, ਬੋਨ ਮੈਰੋ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਖੂਨ ਦੇ ਵਹਾਅ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਸਾਰਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਗੇ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਰ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਸਰ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਸਰ ਲੋੜ ਕਿਉਂ ਪੈ ਗਈ ਸਰ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੂੰ? ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਦੇਖੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਲਾਈਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਔਰ ਹੈਲਥ ਬੜਾ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੁੱਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਹਸਪੀਟਲ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇਖੋ, ਉੱਥੇ ਬੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਔਰ ਕਾਫੀ ਮਰੀਜ਼ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ, ਔਰ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਹਾਮਾਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਸਾਰੀ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਏ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਲਈਏ, ਅਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਵੀ ਸੋ ਮੋਟੋ ਕਰਕੇ ਇਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਬੈਸਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ, ਆਕਸੀਜਨ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਡੀਸਨ ਹਨ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਹੱਈਆ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ, ਅਤੇ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਅਗਰੈਸਿਵਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਹੈ ਇਸ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਨੂੰ ਫਾਈਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਇਸ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੰਸਰਨ ਹੋਣਾ ਬੜਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਬੜੇ ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਬੜੇ ਸਧਾਰਨ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਸਰ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸਰ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪਲਾਨ ਬਦਲ ਜੂਗਾ ਸਰ? ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸਰ, ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਜਾਣਗੀਆਂ? ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਊਗੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ? ਦੇਖੋ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਸਟੇਟ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 3-4 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕਾਫੀ ਡਿਸੀਜਨ ਲਏ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਆਉਂਦੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਤੇ ਲੱਗਣਗੇ, ਬਟ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਚਲੋ ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਊਂਗਾ। ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਭਾਰਗਵ ਸਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਬੜਾ ਸਧਾਰਨ ਲੈ ਰਿਹਾ। ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਭਾਰਗਵ, ਇਹ ਸਰ ਫੈਡਰਲ ਸਟਰਕਚਰ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਕਿਉਂ ਬਣ ਗਿਆ ਸਰ? ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਇਹੀ ਹੈ ਸਰ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਕਰੂੰਗਾ ਸਰ। ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ सर, एक बात सिंपल सी देखिए, क्या देश का हरियाणा का आदमी चंडीगढ़ के आदमी से अलग, क्या पंजाब का आदमी नॉर्थ ईस्ट से अलग है? वो उसको एक तिरंगे के नीचे खड़े होके वो एक देश को प्यार करता है, वो हिंदुस्तान है। आज आप देखिए जिस प्रकार से ऑक्सीजन वॉर चल रही है, जिस प्रकार से ऑक्सीजन के लिए मारामारी चल रही है, क्या वो देश को शोभा देता है? आज पानीपत से सिलेंडर दिल्ली नहीं जा रहा, दिल्ली से सिलेंडर हरियाणा नहीं जा रहा, दिल्ली से उत्तर प्रदेश नहीं जा रहा, ये क्यों? और आप कहते हैं ऑक्सीजन की हमें वो कमी नहीं है, आप कहते हो हमारे पास दवाई की कमी नहीं है। आप कोई राजनेता कोई बोल रहा है कि हमारे पास कमी है चीजों की? कोई ये बोल पा रहा है? अमेरिका में बाइडन ट्रंप बोलते थे कि हमारे पास कमी है, जब वो कमी समझते थे तो सॉल्यूशन ढूंढते थे। हमारे में क्या है? हमारे पास सब चीजें हैं,
तो कॉमन आदमी को क्या पागल है जो सड़कों पे खड़ा है? कॉमन आदमी क्या इतना बेवकूफ है उसको सफरिंग में मजा आ रहा है? अरे गलती तो मानिए, पेंडेमिक है, हम मानते हैं कि कोई दुनिया की अर्थव्यवस्थाएं, अमेरिका घुटने टेक गई, इटली टेक गई, हम भी टेक जाएंगे, बट आप मानिए तो सही, परेशानी है, परेशानी को समझ के आगे तो बढ़िए। डॉक्टर राहुल इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को लेना पड़ा, ठीक है, इसीलिए कोर्ट को आगे आना पड़ा। डॉक्टर राहुल यही मैं सवाल कर रहा हूं सर, कोर्ट को क्यों पूछना पड़ा? डॉक्टर राहुल मैं तो ये सवाल कर रहा हूं सर, इसीलिए जो कि कोई सर ब्लैक तो नहीं कर रहा है, देखिए बात समझिए, कोई ब्लैक तो नहीं कर रहा है, स्टॉक तो नहीं कर रहा है, कोई हमें फेल किया, दे हैव फेल्ड अस, उन्होंने हमारे को अपने हाल में छोड़ दिया, इसीलिए कोर्ट को लेना पड़ा, कोर्ट को पूछना पड़ा। जब आप वैक्सीन बाहर भेज रहे थे तो क्यों भेज रहे थे? आपको मालूम जी 70 करोड़ लोगों को जरूरत पड़ेगी तो आपने प्लांट क्यों नहीं बढ़ाए? क्यों नहीं आपने 35,000 करोड़ जो वैक्सीन के लिए बजट में अलोकेट किया था उसको वैक्सीनेशन के लिए यूज किया? आपने 16 तारीख को बड़े जश्नों के साथ, बड़े उत्सव के साथ वैक्सीनेशन चालू करी, आज कितने लोग, 12 करोड़ लोग वैक्सीनेट हुए, रोज की कितनी वैक्सीनेशन है, 27 लाख, हमको कितनी करनी चाहिए थी, 1 करोड़, फेज वाइज मैनर में हम वैक्सीनेशन कर रहे थे। याद है आपको फरवरी में जब हम वैक्सीन ब्राजील भेज रहे थे, अमरीका नहीं भेज रहा था, यूके नहीं भेज रहा था, वो अपने लोगों, आज क्या हुआ, आज पूरे देश में, पूरे विश्व में हम लोग, हम पे हंस रहे हैं, लोग हंस रहे हैं क्योंकि वैक्सीन हमारे लोगों के लिए नहीं है। और आप देखिए फिगर देखिए, जिनको वैक्सीन लगी उनमें से शायद 0.1% लोगों की मृत्यु हुई, जिसको वैक्सीन नहीं लगी उसमें 2%। डॉक्टर राहुल सर, डॉक्टर राहुल तुसी अपनी गल रख लियो सर, मैं तुम्हें पूरा मौका दूंगा। डॉक्टर राहुल अमरीका ने वैक्सीन के मामले के एक टारगेट मिथ्या होया, भारत को वो जवाब दे रहा है, असी लोग PR करते रहे। डॉक्टर राहुल बिल्कुल देखिए, आप वैक्सीन आपको कितना, अमेरिका ने तो कोई PR नहीं किया, ना ब्रिटेन ने किया, आज 45-50% जनता को एक टीका लग गया, हम कहते हैं वैक्सीन हेजिटेंसी है, कौन हटाएगा वैक्सीन हेजिटेंसी? आपका चैनल इतना पॉपुलर है पंजाब एरिया में, अगर आप बोलते हैं कि वैक्सीन लगानी है तो लोग वैक्सीन लगाएंगे, लोग सुनते हैं, लोग सुप्रीम लीडर को सुनते हैं। हमने वैक्सीन को पॉलिटिकल वेपन यूज किया, किसी ने कहा मोदी की वैक्सीन, किसी ने कहा इस सरकार की वैक्सीन, जबकि वैक्सीन तो सारे इंसानों के लिए थी, हम वैक्सीन हेजिटेंसी की बात करते रहे, वैक्सीन हमने, हमारे पास पर्याप्त मात्रा में थी नहीं, हम वैक्सीनेशन के प्लांट्स को बढ़ा नहीं पाए, फॉरेन वैक्सीन को आने नहीं दिया। अब आप देखिए वैक्सीनेशन से आज की तारीख में मुझे कोरोना है, मैं कोरोना से ग्रसित हूं तो सीवियरिटी होनी जी, ठीक है सर, मैं वापस आ रहा हूं। डॉक्टर राहुल तुहाड़े को वापस आ रहा सर, मैं एक छोटा ब्रेक ले लवा सर, एक छोटा ब्रेक लेके वापस आ रहा डॉक्टर राहुल तुहाड़े को भी आ रहा, ब्रेक तो बाद वापस आके ही सवाल होगा, संघी ढांचे वाला सवाल क्यों उठता पाया, कोरोना से सुप्रीम कोर्ट को क्यों पूछना पै रहा, केंद्र सरकार केड़ा प्लान आ सुप्रीम कोर्ट के अगे रखेगी, बहुत सारे सवाल है तुहाड़े जहन दे विच, आम लोगों के सवाल असी करते हैं, ऑक्सीजन लई हाहाकार क्यों मची हुई है, वापस आ रहे देश में कोरोना काल मौके संघी ढांचे वाला सवाल क्यों उठ रहा है, संघी ढांचे मतलब फैडरल स्ट्रक्चर का सवाल क्यों खड़ा हो रहा है, जो पेंडेमिक है तो पेंडेमिक के दौर में सानू सारों एकजुट होना पवेगा, जो असं गल करते हैं उदो संघी ढांचे वाला सवाल उठता पै। डॉक्टर अनुज सर, तुहाडा बहुत अहम रोल है इस पूरे बीमारी के विचाले, किहो जे केसिस तुहाडे कोल आ रहे हैं, लोग साह की वजह करके तड़प रहे हैं, फेफड़ियां तो उन्हें इनफेक्शन हो रहा, तुसीं इन्हां नूं डील करदे हो? गुड ईवनिंग टू ऑल जी, सब तो पहले तो मैं आ कहना चाहता है कि इस बार जो सैकेंड वेव आई है जी, जो पिछले साल वेव आई सी उस तो ज़्यादा इस टाइम केसिज है सिमटोमैटिक पेशेंट के, इहदा मीनस कि जो पेशेंट नूं सिमटम ज़्यादा होंदे है वो ज़्यादा है, वैसे भी ओवरऑल पेशेंट ज़्यादा है, जैसे कि तुसी अगर हुण रीसेंटली डाटा तुसी अगर देख रहे हो तो 2-2 लाख तो उपर पर डे पेशेंट आ रहे हैं ओवरऑल, हाँ 3-3.5 लाख, पहले 2 लाख 2.5 लाख हुण 3 लाख तो उपर हो गए केसिस, तो इहदे विच पहले वाला जो वेव सी पिछले टाइम तो उहदे विच लंग इनवॉल्वमेंट इन्नी ज़्यादा नहीं हो रही सी, ये साडे इंस्टीट्यूट ते आपां डे टू डे बेसिस पे देख रहे हैं कि ज़्यादा इनवॉल्वमेंट लंग्स की हो रही है इस बार, फिर ऑक्सीजन की ज़्यादा लोड है ते, हाँ तो प्रॉब्लम की है कि इस टाइम केसिस भी ज़्यादा आ रहे हैं, लंग की इनवॉल्वमेंट भी ज़्यादा हो रही है, तो उदे कारण जो पेशेंट ज़्यादा जिन्होंने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, जिदा कि जो पेशेंट ज़्यादा सीरीयस हो रहे हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं,
इस टाइम ये कारण जो रिसोर्सिज है वो लोड ज़्यादा पै रहा है ना कि गवर्नमेंट बल्कि प्राइवेट सैक्टर चो भी ज़्यादा साढ़े रिसोर्सिज नहीं डिप्लीट हो रहे हैं क्योंकि वो ज़्यादा रिसोर्सिज घट है या मिसमैनेजमेंट है मैं तो सीधा सवाल कर सर मतलब साड़ी कंट्री एक रिसोर्स लिमिटेड कंट्री इन्ने भी रिसोर्सिज नहीं है जिदा हम US हो गया यूरोपियन कंट्रीज हो गई जब उत्थे इन्ने केसिज आ गए सी ओही उन्होंने कुछ ने टेकते सी ते साडे कोल तां सानू पता है कि साडे रिसोर्सिज जिन्ने भी रिसोर्सिज हैं उदा ऑप्टिमाइजेशन हो रही है लेकिन प्रॉब्लम की है कि लोगों नू पैनिक बहुत हो गया सी जैसे फॉर एग्जाम्पल कि हुण जिदा लोगों नू होया जां पैनिक पॉलिटिक्स ने करता मैं तो मतलब जो इस सारे का रोल है ये जैसे मीडिया भी हैगी और भी सारे बिल्कुल बिल्कुल मैं मानता सर मानता मीडिया है मीडिया का बहुत बड़ा रोल है तो कुछ मतलब मतलब कुछ लोगों ने की किया कि कुछ मेडिसिन ना स्टॉक कर ली है जिदा हुण इस टाइम बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि रेमडेसिविर एक ड्रग हैगी टॉसिलिज़ुमैब एक ड्रग है तो लोगों ने की किया कि समाज ही कुछ ऐसे अपने लोग है अपने भाई इदा के है उन्होंने की किया है कि कुछ ड्रग स्टॉक कर ली है तो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर इन्नी इन्नी शॉर्टेज है इस टाइम ऑक्सीजन कंसनट्रेटर की लोगों ने बिना गल तो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर घर से रखे हुए हैं स्टॉक कर ले हैं मीनस कि साढ़े को एक तो रिसोर्सिज लिमिटेड है ठीक है उस तो बाद लोगों ने कुछ इदा का कर लिया है तो और उपर से साढ़े को क्योंकि हुण ये वॉर लाइक सिचुएशन है पेंडेमिक इन्ने पेशेंट डेली बेसिस आ रहे हैं कि सिचुएशन थोड़ी जी इदा की है विपरीत होती है जब हमारी अनुकूल नहीं होती परिस्थितियां तब पैनिक क्रिएट होता है अगर आपके चैनल से न्यूज चैनल से जाए कि मुझे ऑक्सीजन की कमी है तो मैं 95 पे भी जाके ऑक्सीजन लेने बैठ जाऊंगा कि कहीं ऑक्सीजन कल खत्म हो गई तो क्या होगा पहली चीज रेमडेसिविर और टोसिलिजुमैब जो दो दवाइयां हैं उसका प्रोडक्शन मार्च में बंद कर दिया गया क्योंकि कम्युनिकेशन किया कि हमने कोरोना को हरा दिया अब देखिए पब्लिक को फरवरी में बताया गया कि 16 जनवरी को वैक्सीन आ गई आपने कोरोना को हरा दिया 3 कंपनियों ने रेमडेसिविर बनानी बंद कर दी रेमडेसिविर बनाने की 40,000 प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी होती है 5 दिन में दवाई बनती है और 9 से 10 दिन तक उसको स्टेराइल टेस्टिंग में रहना पड़ता है मतलब 15 दिन से पहले रेमडेसिविर नहीं आती और रेमडेसिविर क्या ऐसी दवाई है अगर आप WHO का पिछले हफ्ते का पेपर देखें तो वो ये कहता है रेमडेसिविर सिर्फ सीवियर केसेस में लगानी है क्या हमारे पास मॉनिटरिंग थी कि मॉडरेट क्या और सीवियर क्या है तो क्या हुआ जैसे ही नंबर बढ़े जैसे 3 लाख नंबर आए उसमें से 1% लोगों को लगने लगी आपकी कैपेसिटी खत्म हो गई जी। तो सरकार ने क्या हमने प्रॉपर गाइडलाइन बनाई अमेरिका में रेमडेसिविर की गाइडलाइन थी जिन लोगों को देना है जिनको नहीं देना है हमने वो फॉलो नहीं करी गाइडलाइन होने के बाद भी हमने फॉलो नहीं करी टोसिलिज़ुमैब का आज पेपर पब्लिश हुआ आज 4 घंटे पहले कि कोई फायदा नहीं होता काला बाजारी करने वाले इस विपरीत कंडीशन में भी काला बाजारी कर रहे हैं तो देखिए लोगों का चरित्र कितना नीचे गिर गया है इंपॉर्टेंट इशू थी क्लियर कम्युनिकेशन सरकार की तरफ से ये हमारे को कंट्रोल करने की जरूरत थी कि किसको रेमडेसिविर लगेगी किसको टॉसी लगेगी और उसकी सप्लाई चेन को मैनेज करती हम डॉक्टर मैनेज नहीं कर सकते सप्लाई चेन आज की तारीख में आपको ऑक्सीजन हम सप्लाई करेंगे हम ऑक्सीजन सप्लाई नहीं कर सकते तो देखिए ये बात सप्लाई चेन की बात करना सरकारों का काम था जिन्हें हमें आज घोषित करना चाहिए कि कहीं ना कहीं वो विफल रहे हैं ठीक आप इस बात को समझिए ठीक ठीक है डॉक्टर राहुल ठीक है डॉक्टर बाली सर मिसमैनेजमेंट हो गया सर साढ़े को इन्ने रिसोर्सिस नहीं है रिसोर्सिस है तो उसनों असी डील नहीं कर पाए प्रॉपरली ना असी वह गाइडलाइन दस सके कि भाई आ वैक्सीन है जां आ डोज आ जिहड़ी सानू किन्नी चाहिए है पहला वैक्सीन की साडे को रिपोर्ट आती है इन्नी डोज बर्बाद होगी हुण साडे कोले आ जिहड़ा ट्रीटमेंट है रेमडेसिविर का वह दसदे पए आ कि वह उहदे बारे असी गाइडलाइन नहीं तय कर सके भाई ये लोनी कदों है उहदे बारे सर वख-वख मीडिया दे विच वख-वख चीज़ां दसियां जा रही हैं कोई कहिंदा सीवियर केस है तो उदों यूज़ करो कोई कहिंदा भाई सीवियर केस सानू पता किवें लगेगा 80 ते जिहड़ी सैचुरेशन आ गई 70 ते आ गई चक्के ला दो बोलो डॉक्टर बाली देखो सब तो पहले तो सवाल बड़े पूछने पेंदे है और डॉक्टर अग्रवाल ने भी मेरे को पहले बड़े अच्छे सवाल पूछे
ਸਾਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਇਹ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲੀਅਰ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਐਂਟੀਸਪੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹਰਾ ਲਿੱਤਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮੇਜਰ ਮਿਸਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਾਂ ਤੇ ਮੈਡੀਕਲ ਜਿਹੜੇ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਐਡਵਾਈਸ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਇਹ ਐਕਸਪੈਕਟਿਡ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸੈਕਿੰਡ ਵੇਵ ਆਏਗੀ, ਬਟ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਜਾਂ ਤੇ ਮੈਡੀਕਲ ਐਡਵਾਈਸ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਉਸ ਮੈਡੀਕਲ ਐਡਵਾਈਸ ਨੂੰ ਅੰਡਰਮਾਈਨ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਰੋਨਾ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਬੜਾ ਮੇਜਰ ਸੈਟਬੈਕ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਮੈਡੀਸਨ ਦੀ ਵੀ ਤੰਗੀ ਹੋ ਗਈ, ਬੰਦ ਕਰਤੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਰੈਮਡੇਸਿਵਿਰ ਦੀ ਬੰਦ ਕਰਤੀ। ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੈਲੀਜ਼ ਹੋਈਆਂ ਜਾਂ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਕੰਗਰੀਗੇਸ਼ਨ ਹੋਈਆਂ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਰਿਜ ਔਰ ਬਾਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਨੋਰਮ ਬਿਲਕੁਲ ਡ੍ਰਾਪ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਕਿਧਰੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਫੇਲੀਅਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਉਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਇੱਕ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲੀਅਰ, ਦੂਸਰਾ ਲੈਕ ਆਫ ਐਂਟੀਸਪੇਸ਼ਨ, ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਪਰਸਨ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗ ਆਲਸੋ ਐਜ਼ ਐਨ ਇੰਡੀਅਨ ਵੀ ਹੈਵ ਆਲਸੋ ਫੇਲਡ ਇਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਕਿੰਨੀ ਗ੍ਰੇਵ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਚ ਇਹ ਪੈਨਿਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਥੋੜਾ ਤੇ ਕ੍ਰੀਏਟਿਡ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਹੋਲਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬਲੈਕ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਟ ਮੇਜਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਫੇਅਰ ਫੈਕਟਰ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆ ਰਿਹਾ ਸਰ, ਬੋਲੋ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ। ਸਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਸਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਮੇਜਰ ਫੈਕਟਰ ਸੀ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜੋ ਸੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰੀਕੋਸ਼ਨਸ ਵਗੈਰਾ ਲੈਣੀ ਸੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਮਾਸਕ ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਲੋਕ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਢਿੱਲੇ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਢਿੱਲੇ ਆਪੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਰੋਨਾ ਨੂੰ ਹਰਾ ਲਿਆ ਸਰ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇੱਕੀ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਹਰਾ ਲਾਂਗੇ। ਦੋਨੋ ਤਰਫ ਤੇ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਦਾਂ ਤਾਲੀ ਦੋਨੋ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕਿਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਪੋਲਿਸੀਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ? ਸਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਓਵਰਆਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ। ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ, ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲੋ। ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ, ਸਰ ਪੋਲਿਸੀਸ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਪਬਲਿਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ? ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਸਰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ? ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਕੇ ਸਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੀ। ਆਵਾਜ਼ ਸਾਡੀ ਪਹੁੰਚਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪਬਲਿਕ ਤੱਕ ਵੀ, ਸਰਕਾਰ ਤੱਕ ਵੀ, ਅਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਪਲਾਨ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਬਣੇਗਾ, ਕਿਹੜੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਲੱਗਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਵਾਲੀ ਸਥਿਤੀ 'ਚ ਕਿਉਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ? ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਮੌਕੇ ਸੰਘੀ ਢਾਂਚੇ ਵਾਲਾ ਸਵਾਲ ਕਿਉਂ ਉੱਠ ਰਿਹਾ? ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਸਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਟੇਟਸ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਸਰ ਮਿਸਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ, ਜਾਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੰਗਤ ਦੇਣੀ ਸੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ? ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ, ਬਤੌਰ ਡਾਕਟਰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਡਾਕਟਰ ਹੀ ਕਹਾਂਗਾ, ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਪਾਸੋਂ ਥੋੜੀ ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਲੈਕ ਆਫ ਫੇਥ ਹੈ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਨ ਉਹ ਸਟੇਟ ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਜਾਂ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਔਰ ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਵੀ ਹੱਥ ਥੋੜੇ ਟਾਈਟ ਹੈਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰਾ ਸਮਾਨ ਉਹ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਸਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਛੱਡ ਕੇ ਦੋਨਾਂ ਪਾਸੇ ਤੋਂ, ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਪਾਸੋਂ ਵੀ ਤੇ ਸਟੇਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਪਾਸੋਂ ਵੀ, ਇਸ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਮਝ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਲੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੈਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਾਰਮਰ ਰੈਲੀ ਹੋਏ ਜਾਂ ਫਾਰਮਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਹੋਏ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਬੈਕ ਸੀਟ ਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇਹ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੈਕਡ੍ਰੌਪ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲੀਅਰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਲਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਵਾਲੀ ਸਥਿਤੀ ਨਾ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਾਈਏ, ਪਰ ਉਸਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਸਰ ਲੋਕਡਾਊਨ ਵਾਲੀ ਸਥਿਤੀ ਫਿਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ, ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਪਲਾਂਟਸ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਡੀਸਨਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ, ਕੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ
अंडरएस्टिमेट कर लिया सारे मामले डॉक्टर बाली बहुत साधारण सवाल है। मैं बिल्कुल भी तुहानू पहले भी किया है कि किधरे ना किधरे ये मेडिकल प्रोफेशन मेडिकल एडवाइजर दी ते पॉलिटिकल जड़ी लीडरशिप है उदी गलती रही है कि उन्होंने एस्टिमेट नहीं किया कि ये कोरोना दी जड़ी प्रॉब्लम है ये दोबारा आएगी वध के आएगी बड़ी वेव लैके आएगी उदे वास्ते असी प्रिपेयर नहीं सीगे असी ते समझा सी कि कोरोना नूं असी खत्म करता तो इस करके ना प्लांट लगे ना ऑक्सीजन प्रोडक्शन वधी ना मेडिसिन दी प्रोडक्शन वधी जड़ी मेडिसिन प्रोडक्शन हो रही थी वो भी बंद हो गई। सो बिल्कुल पॉलिसी फेलियर है एंटीसिपेशन फेलियर है और इस करके असि आज इस कंडीशन च गए जिसे लॉकडाउन असि अफोर्ड नहीं कर सकते साड़ी जड़ी सोसाइटी है और इकोनॉमिक लॉकडाउन अफोर्ड नहीं कर सकती बट कोई और अल्टरनेटिव लगता नहीं है। ठीक ठीक हाँ डॉक्टर मनोज सर मैं सर दे गल नाल बिल्कुल एग्री करता है लेकिन इदा जिदा मेडिकल जो जिदे फैटर्निटी है ते और मेडिकल एडवाइजर सर ने दसा इस जॉइंट फेलियर इदा नहीं है कि आप कहते कि पॉलिसी फेलियर की पॉलिसी भी बंदिया ने ही इंप्लीमेंट करनी होंगी है तो जॉइंट होंगे सारा कुछ जी आप हम आई बोलती कि पॉलिसी फेलियर हो गया प्रॉब्लम की सी कि फस्ट वेव तो बाद केसिस बहुत ज़्यादा घट गए सी। ठीक है तो साढ़े सानू पता है कि साड़ी जो रिसोर्स है बड़े लिमिटेड है क्योंकि होर नॉर्मल पेशेंट जिदा हुण मैं अपने इंस्टीट्यूट का तुहानू एक एग्जाम्पल दिंदा कि बहुत सारे चीज़ा सी वो बहुत क्योंकि कोरोना के कारण बाकी सारे जो पेशेंट सी वो भी थोड़े उन्होंने इन्ना फोकस नहीं मिल रहा सी क्योंकि डिजीज़ होर भी सी तो जिदा थोड़े केसिस घटे तो वो पेशेंट भी उन्होंने भी टैकल करना एक वो भी एक इंपॉर्टेंट सी तो जिदा जिदा वो केसिस घटते गए तो इतनी वेव सैकेंड वेव कि इन्ने ज़्यादा पेशेंट आ तो सू पता कि सैकेंड वेव आऊगी पर कि आऊगी कद आऊगी हूँ ये तो सारे की जॉइंट जिदा तुम कह रहे कि फेलीयर है तो ये सब तो जॉइंट फेलीयर ये मतलब फैटरनिटी सब सारा कुछ है लेकिन हूँ इन्नी ज़्यादा आ चुकी है कि हम आप आई बोलीए कि फेलीयर हो गया फेलीयर हूँ सू सोल्यूशन के बारे में कुछ सोचना चाहिए है सोल्यूशन सब तो सुप्रीम कोर्ट में जो पूछना पै जाए तो सवाल अपने आप वड्डा सुप्रीम कोर्ट ही हर मामले दखल दे हर मामले सुप्रीम कोर्ट लवे सुप्रीम कोर्ट हूँ प्रॉब्लम सारी इदा की यह है कि जिदा हूँ इन्ने सारे केसिज आ रहे हैं हूँ मैं तुम्हें तो आई पहले दस जो पहले भी साड़ी हुई सी डिस्कशन कि लंग्स इनवॉल्वमेंट ज़्यादा हो रहा है लोगों एज कंपेयर टू पी पुराने टाइम की दसोंगे फिर लंग्स उन्होंने सब तो ना घर ऑक्सीजन किमें सब तो पहला जिदा सरकार भी कह रही है सारी मीडिया भी कह रही है कि सब तो पहला कि लोग घरें ने जो इंपॉर्टेंट काम है ताई बाहर निकलें ठीक है सोशल डिस्टेंसिंग रखें मास्क लगाएं हैंड हाइजीन का ध्यान रखें जो पूरे टाइम तो पिछले एक साल तो सारे बंदे कह रहे हैं सरकार भी कह रही है मीडिया भी कह रही है सारे लोग कह रहे हैं। दूजी चीज़ अगर कोई भी सिम्टम आता है लोग घबराए ना अपना RT-PCR या एक रैपिड एंटीजन टेस्ट है वो जाके कराएं क्योंकि सिम्टम्स पहले डिजीज़ माइल्ड होगी या मॉडरेट होगी ताई सिवियर जाऊगी ना लंग्स की इन्वॉल्वमेंट एकदम तो इमीजिएटली नहीं हो जाऊगी कुछ परसेंट ही होंगे हैं पेशेंट जो जिन्हें लंग च ज़्यादा डॉक्टर तुहाडे कोल भी केस आ एकदम डिप कर रही है ऑक्सीजन सर मैं तुम्हें वो तो गल ठीक है डिप करती है भी एक स्टेज होंगी है इदा नहीं होंगे कि अज पेशेंट बिल्कुल ठीक बैठा हुआ कल इमीजिएटली में डिप इदा भी कुछ पेशेंट होंगे हैं कुछ थोड़े बहुत लेकिन अगर कोई भी सिम्टम आता है जिदा बुखार आ गया जोड़ों च दर्दा हो गई जिदा कि ईवन कि लूज मोशन लगे हैं दस्त लगे हैं तो हैडेक हो रहा है तो मतलब कोई भी सिम्टम आते हैं तो इमीजिएटली जाके अपना जो भी थोड़ा आस पास जिते फैसिलिटी है टैसट कराएं खुद को सैपरेट करें कोशिश करें कि हम स्प्रैड ना करें डिजीज़ नूं ते उत्तों बाद जो है जल्दी से जल्दी अपना ट्रीटमेंट शुरू कराएं। ठीक ठीक है डॉक्टर बाली सर वन नेशन वन टैक्स की गल की जाती है होर भी बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल दित्तियां जांदियां मेरा सवाल है सर जो वैक्सीन है उनका एक रेट क्यों नहीं सर एक कीमत क्यों नहीं पूरे देश में डॉक्टर बाली नहीं आई थिंक बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हो जिहड़ा भी साडी एक मेडिसिन है या वैक्सीनेशन है ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈ ਉਹ ਸੇਮ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਟਰੀ ਚ ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਜਿਸਾ ਪਹਿਲੇ ਡਾਕਟਰ ਅਨੁਜ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਸਾਡੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇਕੁਅਲ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਭੇਦਭਾਵ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੇਟ ਨਾਲ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੀਜਨ ਨਾਲ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਸਰ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂ ਆਪਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੁਲ ਸਰ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਸਰ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ
देखिए पूरे विश्व में सारी सरकारें वैक्सीनेशन फ्री लगवा रही है। हमारे देश में 34,000 करोड़ रुपए हमने रखे थे वैक्सीनेशन पर्पस के लिए, तो आप ये बताइए जो पुअर आदमी है उसको फ्री लगनी चाहिए, जो खरीद सकता है उसको खरीदने का हक देना चाहिए। हमारे देश में कोई भी चीज फ्री पूरी तरीके से नहीं होती, उसका मिस यूटिलाइजेशन होता है। तो हमारे हिसाब से जितने भी वैक्सीन निर्माता है उनसे बात करने के बाद हाइब्रिड मॉडल चलेगा कि जो गरीब है वो फ्री में लगवाए और जो वैसे लगवा सकता है वो खरीद के लगवाए, क्योंकि इस समय इंपॉर्टेंट ये नहीं है राजनीति की फ्री करना है कि नहीं करना है, इस समय इंपॉर्टेंट है कि हम 60 से 70 करोड़ लोगों को कैसे जल्द से जल्द वैक्सीनेशन करा सकते हैं। दूसरी चीज अगर मैं डॉक्टर राहुल की बात को कंटिन्यू कर रहा हूँ, सर का सजेशन बहुत अच्छा है। जैसे हमारे कुछ पॉपुलेशन है जो बीपीएल है, जो ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा है कि जो लोग वैक्सीन अफोर्ड नहीं कर सकते वो वैक्सीनेशन उनके लिए फ्री में मिलनी चाहिए, जो अफोर्ड कर सकते हैं उनको वैक्सीनेशन पे करके मिल जानी चाहिए। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, अभी अभी रिसेंटली रेट नहीं, रेट तो एक ही होना चाहिए, रेट नहीं ना हैगा, सवाल तो ही उठ रहे। लेकिन लेकिन वो मैं एक रिसेंटली डाटा आया है कि अभी लगभग 13 करोड़ के आसपास लोगों को वैक्सीनेशन लगी है, पोस्ट वैक्सीनेशन इन्फेक्शन होने का चांस बहुत कम है। ये राहुल सर ने भी अभी ये बात आपको बताई थी शुरू में कि इदां कि वैक्सीनेशन तो बाद इन्फेक्शन होने का चांस काफी कट गया है एज कंपेयर टू नॉर्मल पेशेंट। तो साडा मेन मोटिव जो होना चाहिए कि जिन्ने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेशन लग जाए, तो जिधर राहुल सर का पॉइंट सी कि वैक्सीनेशन इस तरह का हाइब्रिड मॉडल बनाया जाए तो वैक्सीनेशन इस हिसाब ना दी जाए। ठीक है, एक और छोटा ब्रेक लूँगा, ब्रेक तो वापस आवेंगे, कुछ और सवाल जरूर लवेंगे। कोरोना तो सुप्रीम कोर्ट को क्यों पूछना पाया, ये सवाल इस करके वड्डा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट लैके सरकारों को सवाल कर दी पी है, तो इस करके सवाल है क्योंकि आम लोग है उन्होंने अवेयरनैस की घाट है, कितने बैड नहीं मिल रहे, वेंटीलेटर नहीं मिल रहे, हस्पताल के प्रॉपर जानकारी नहीं नहीं मिल रही, ये भी बहुत बड़ा सवाल है जो इन्फॉर्मेशन तो तक नहीं पहुँचती चंगी तरह, जो तुम्हें मिसगाइड किया जाता उदो सवाल उठते हैं। वापस आ रहे हैं वड्डा सवाल, एक पूछा देश कोरोना काल मौके संघी ढांचे वाला सवाल क्यों उठ रहा। डॉक्टर राहुल जो मेरी आवाज़ तुहाडे तक पहुँच रही है, सर मैं पूछ रहा सी सर ऑक्सीजन से भी टकराया है, वैक्सीन की कीमत पर भी टकराया, वैक्सीन की अवेलेबिलिटी है जी मौजूदगी कितनी हैगी है उनते भी तनाव है सर, टकरा सारे कितने है सर, कितने तो असं एक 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 तालमेल से होइए, कोऑर्डिनेशन है नहीं साढ़े च। डॉक्टर राहुल सर बिल्कुल सही बात कही आपने, ये सेंटर और स्टेट जो कि हेल्थ कभी सेंटर अपने हाथ में ले लेता है कभी स्टेट अपने हाथ में दे देता है। सेंटर को जब वैक्सीनेशन की बात थी तो आज उसने कह दिया कि स्टेट को खरीदने की परमिशन दे देंगे। आपको मालूम है ये अगली जो लड़ाई है आप लिख के रख लीजिए कि अगली लड़ाई वैक्सीनेशन की होगी, क्योंकि एक तारीख के बाद सब लोग वैक्सीनेशन पर लड़ेंगे कि किस प्रकार से वैक्सीन दी जाए और किसको दी जाए। सरकार 50% लेगी, जहां पे सरकार अपनी सरकारें हैं उनको ज्यादा देगी और बाकियों को कम देगी, ऐसा संज्ञान में आ रहा है। डॉक्टर राहुल डॉक्टर राहुल डॉक्टर राहुल माफ करना, ये सवाल हो सकता तो तकलीफ भी दवे सर, जेड़ा सवाल मैं तुम्हें कर लग गया, रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन हुण शुरू हो जानी है 1 मई तो जिन्होंने वैक्सीनेशन करवानी है प्लस 18 ते। सर सवाल यह है डॉक्टर राहुल कि इस पूरे मामले दे विच किते कारपोरेट्स नूं कोई फायदा तो नहीं देने की कोशिश की जा रही। डॉक्टर राहुल सर ये तो मंशा जो है वो सरकार से पूछनी चाहिए। हाँ। जब सरकार टैक्स पेयर से पैसा ले रही है तो वैक्सीनेशन का हाइब्रिड मॉडल होना चाहिए। हाँ। हो सकता है आगे चल के हमको जो खरीद सकता है वो खरीद के जल्द से जल्द लगवाए राधा देन लाइन में खड़े होने की जगह, क्योंकि हम देख चुके हैं कि एक ही चीज जो सबसे ज्यादा कारगर है वो है वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन और वैक्सीनेशन। अगर हम अमेरिका की बात करें और कनाडा की बात करें, आज ही पेपर पब्लिश हुआ है कि प्रेग्नेंट फीमेल्स में फाइजर वैक्सीन कारगर पाई गई है। मेरा उससे भी बड़ा सवाल है कि क्या क्यों नहीं फाइजर वैक्सीन को 6 दिसंबर के बाद देश में आने दिया गया जबकि उसकी एफिकेसी सबसे अच्छी थी। ऑक्सीजन जो वैक्सीन आई है वो 78% सेंसिटिव है, अच्छी है, एफिकेसियस है, बट फाइजर की 91 से 95% है और स्पुतनिक भी 91 से 91.6% है। तो आप देखिए एक ही बार में हम कितने लोगों को बचा सकते थे, ये आवश्यक है समझना।
तो वैक्सीनेशन को बढ़ाना बिना भेदभाव के, बिना पॉलिटिक्स के, सेंटर और स्टेट की हमको बढ़ाना चाहिए। डॉक्टर राहुल एक होर अगे का सवाल कर रहे हैं सर, डबल डोज सर ये असी करोना के लड़ लवेंगे जा सानू परमानेंट इस वैक्सीनेशन ते रखा जाऊगा कि आते 4-5 साल असी 6 महीने बाद 3 महीने बाद 2 महीने बाद वैक्सीनेशन करवानी करवानी है। डॉक्टर राहुल देखिए जब भी अभी मॉडर्ना का डेटा आया है जो ये कहता है कि 6 महीने के बाद में बूस्टर डोज की आवश्यकता पड़ेगी। हाँ। हमारे तो ये समझना चाहिए कोरोना कहीं नहीं गया, ये पहली दूसरी तीसरी चौथी वेव्स आती रहेंगी, जब तक हम अपने हेल्थ केयर को मजबूत और सुदृढ़ नहीं करेंगे, हम ऑक्सीजनेशन को नहीं सुदृढ़ करेंगे और वैक्सीनेशन को तेजी से नहीं बढ़ाएंगे, जब तक हम कोरोना को नहीं हरा पाएंगे। ठीक, मैं वापस आऊंगा डॉक्टर राहुल। डॉक्टर बाली सर डॉक्टर्स से भी बड़ा दबाव है, इस पूरे हेल्थ केयर सिस्टम से पूरा प्रेशर है। डॉक्टर बाली मैंने वो लगता कि पॉलिटिकल साइंस के विचाले मेडिकल साइंस की गल ही नहीं हो रही सर, डॉक्टर्स की तो गल ही नहीं हो रही, डॉक्टर्स किन्ने मरे है इस पेंडेमिक दे विच उनका जिक्र ही नहीं हो रहा सर, क्यों नहीं हो रहा डॉक्टर बाली? ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਰਕਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਡਾਕਟਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਸਾਰੀ ਫਾਈਟ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੜੇ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਬੜੇ ਡਾਕਟਰਸ ਆਲਮੋਸਟ ਆਲ ਡਾਕਟਰਸ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬੜੇ ਫਟੀਗ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਕੋਰੋਨਾ ਫਟੀਗ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਬੜਾ ਇਮੈਂਸ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੇਪਰ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕਰਦੀ ਸੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨ ਫਾਈਟ ਅਗੇਂਸਟ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਸ਼ਾਇਦ ਬੰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬੜੀ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ। ਤੇ ਡਾਕਟਰਸ ਦਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਮੈਂਸ, ਉਹਨੂੰ ਡਿਨਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਫਾਈਟ ਲੜੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਬਗੈਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ। ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਕਿਤੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਨੂੰ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਹਰਸ਼ ਵਰਧਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਹੈ, ਕਦੇ ਸਰ ਉਹ ਇਸ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਓਪਨਲੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਜਿੰਨਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਆ, ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਹਰਸ਼ ਵਰਧਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਉਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਨਾ? ਡਾਕਟਰ ਬਾਲੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਜ਼ ਦਾ ਫਸਟ ਅਮੰਗ ਦ ਕੈਬਨਿਟ ਕੋਲੀਗ, ਹਰਸ਼ ਵਰਧਨ ਜੀ ਵੀ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਅੰਡਰ ਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਜੋ ਪਾਲਿਸੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਾਉਣਗੇ ਜਾਂ ਜੋ ਜਿਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਚ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਉਸੀ ਪਾਸੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਰਸ਼ ਵਰਧਨ ਜੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨਾ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕਿਹਾ ਸੀ ਸਰ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲਿਅਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪੀਐਮ ਦਾ ਫੇਲਿਅਰ ਮੰਨੀਏ ਇਹ ਜਾਂ ਪੂਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਅਦਾਰਾ ਜੁੜਿਆ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰਾਲਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠਿਆਂ ਦਾ ਫੇਲਿਅਰ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਮਵੇਅਰ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲਿਅਰ। ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਡੀਕਲ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਐਪੀਡੀਮੋਲੋਜਿਸਟ ਹੈ, ਵਾਇਰੋਲੋਜਿਸਟ ਹੈ, ਕਲੀਨੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ, ਪਰਮਨੋਲੋਜਿਸਟ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਐਡਵਾਈਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਆਏਗੀ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਐਡਵਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਉਸ ਐਡਵਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਫਾਲੋ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲਿਅਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ ਫੇਲਿਅਰ ਦੀ? ਠੀਕ ਡਾਕਟਰ, ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਜੀ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ, ਸਲੂਸ਼ਨ ਹੈ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸੋਗੇ ਉਹ ਆਪਦੇ ਲੰਗਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬਚਾਉਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੱਧਾ ਲੰਗਸ ਦਾ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆਗਾ ਸਰ, ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੰਪਟਮਸ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦੇ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਚੈਸਟ ਦੇ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਖਾਂਸੀ ਹੈ, 50 ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਰ ਨੇ ਸਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਨਿਕ ਲੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਕੋਰੋਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਨਿਕ ਲੈ ਰਹੇ ਇਸ ਟਾਈਮ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਲੋਕੀ ਵੀ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਘਰ 'ਚ ਆਕਸੀਜਨ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟਰ ਰੱਖ ਲਏ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਹੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਜੋ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਬਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣਾ ਡਾਟਾ ਵੀ ਆਇਆ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਕੁਛ ਸਿਲੈਕਟਡ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਿ 90% ਤੋਂ ਅਗਰ ਨੀਚੇ 85% ਤੋਂ ਨੀਚੇ ਜਦ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੀ ਬੜੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ 100 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਕੋਵਿਡ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ, ਵੇਰੀ ਕਰਦਾ, 5-15% ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਘੱਟ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੈਨਿਕ ਬਹੁਤ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਇਸ ਟਾਈਮ, ਤਾਂ ਪੈਨਿਕ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਲੋਕ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਿਮਟਮਸ ਨੂੰ ਸਮਝੀਏ, ਪ੍ਰੀਵੈਂਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਫੋਲੋ ਕਰੀਏ। ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਪ੍ਰੀਵੈਂਸ਼ਨ
ते अगर ज़्यादा करेंगे तो वो ज़्यादा बेनीफिशियल होगा लोगों वास्ते भी, तो सारा कुछ भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी। अगर हम आप प्रिवेंशन ना करिए तो आप बोलीए कि सरकार आ कर देगी या साड़ी रिसोर्स बढ़ा के भी इन्नी पॉपुलेशन च नहीं हो पाऊगा अगर इन्ने पेशेंट होर बढ़ गए थे। तो प्रिवेंशन के उपर फोकस करना चाहिए है, वैक्सीनेशन के उपर फोकस करना चाहिए है, तो लोगों जिन्ने सिमटम्स होंगे इमीजिएटली ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए है, तो जो जिन्होंने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट हैगी उन्होंने प्रॉपर उन्होंने हॉस्पिटलाइज होना चाहिए। ठीक है डॉक्टर राहुल, सर एक आखिरी सवाल तुम्हें कर रहे हैं डॉक्टर राहुल। डॉक्टर राहुल, प्रधानमंत्री साहब ने बैठक की है सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट तो बाद, हूँ सुप्रीम कोर्ट में सर की जवाब रखा जाऊगा? सवाल जवाब इतना ही रखा जाएगा कि सेंटर एक मत होके पूरे देश को, सारों को, देश के नागरिकों को विदाउट एनी स्टेट्स का समझते हुए, अपना समझते हुए पॉलिसी लेगी, सेंट्रल डिसीजन होगा, एकल विंडो सिस्टम से हम कोरोना को साथ मिलके हराएंगे। यही चीज बताएंगे, मोदी जी इतने बड़े लीडर है वो हरा पाएंगे ये हम जानते हैं, पर जरूरत है कोऑर्डिनेशन की। सर कोऑर्डिनेशन की कितने कमी है सर, वो तो समझा दो ना डॉक्टर राहुल। मेडिकल साइंस से पॉलिटिकल साइंस में कमी है, केंद्र से सूबियां में कमी है, कितने कमी है? कोऑर्डिनेशन तो आप जानते ही हैं कि सेंटर और स्टेट की लड़ाई में कॉमन आदमी पिस रहा है। हमारा हाथ जोड़ के एज अ डॉक्टर निवेदन है सारे पॉलिटिशियन को जो आपके माध्यम से सुन रहे हैं कि इस समय पॉलिटिक्स को छोड़ के कॉमन आदमी की परेशानी समझिए। बेचारा ऑक्सीजन के अभाव में वो मर रहा है 20 साल 22 साल 30 साल, इस बार वो 74 75 साल वाला नहीं है। सर ऑक्सीजन दे असी बहुत बड़े प्रोड्यूसर है डॉक्टर राहुल, सर कमी कितने रहेगी? सर प्लांट घट है इसलिए कमी रहेगी, जहां ऑक्सीजन असी रखी नहीं आपके कोले, और ट्रांसपोर्टेशन और इच्छा शक्ति में कमी रह गई ये सोचते हुए कि मैं अपने मरीज को बचा लूं, अपने स्टेट को बचा लूं, अपना इलेक्शन विन कर लूं, किसी ने देश के बारे में नहीं सोचा, यहां कमी रह गई। चलो बहुत धनबाद डॉक्टर राहुल, थोड़ा डॉक्टर बाली थोड़ा भी बहुत धनबाद, तो डॉक्टर अनुज थोड़ा भी बहुत धनबाद। तिने मेहमान आपदे आपदे फील्ड के माहर ने, तो इन्हों तो असी बड़ा कुछ जानने की कोशिश की है, समझने की कोशिश की है, पर तुसी अवेयर करना अपने आप को, अवेयर रहना, जिहड़ियां पॉलिसीज़ है वो तुहाडे लई ही बनदियां पईआं। ये माहौल इदां दा जिंदे विच एकजुट होने की जरूरत है की है, इस ते सियासत भी हो रही है, सियासत नूं भी आपदी अड़ी छड्ड के इस तों पासे होना चाहिए, आम लोगों की गल सुननी चाहिए है, पर जिते बंदोबस्त नहीं है, अगे बैड नहीं मिल रहे, वेंटीलेटर नहीं मिल रहे, ऑक्सीजन नहीं मिल रही, उस हस्पताल प्रबंधन नू सरकार नू उन्हां सारियां चीज़ां नू मुहैया करवाना चाहिए, क्योंकि पेंडेमिक की सिचुएशन है, जिहड़े इहदे विच काला बाजारी करदे पए आ, ते उन्हां वास्ते कोई शब्द साडे कोल नहीं हैगा, वो जवाब दे हैगे आ आपदे आप नू, ते जवाब उत्थे जाके देणगे जिथे तो दरगाह विच उन्हां ने जाना, जदों जाणगे उत्थे भी जवाब देने पैणे आ कि तुसीं इस मौके कालाबाजारी करदे रहे, लोगों के साहां की डोर टुटदी सी, तुसीं ऑक्सीजन सिलेंडर नप के बैठे रहे, बहुत सारे सवाल है, सुप्रीम कोर्ट ने पुछ लिया, सरकार उत्थे जवाब देवेगी, पर इंसानियत दे तौर पर सानू भी जवाब देने पैणगे। बहुत धन्यवाद।